हेलो दोस्तों, ये कार्बन का एक मोबाइल है। मॉडल नंबर इसका K109 स्टार है मॉडल नंबर। इसका जो स्पीकर है वो काम नहीं कर रहा था, तो मैंने इसका स्पीकर देखिए चेंज कर दिया है, बट फिर भी इसका जो साउंड है वो काम नहीं कर रहा है। तो फाइनली मैंने इसका यहाँ पर देखिए ये पतरा रिमूव कर दिया है। इसका मोबाइल पटका था कस्टमर ने, बुरी तरीके से बैंड हो चुका है ये। तो मैंने पतरा रिमूव करने के बाद जो CPU का मेन IC है इसको मैंने गरम करके थोड़ा सा मूव किया है और इंशाल्लाह ये चालू हो गया। मैं आपको चालू करके दिखा देता हूँ ये पीस, इसका साउंड कंडीशन। चार्जिंग नहीं है शायद। देखिए साउंड आ रहा है। और जो स्पीकर मैंने चेंज किया है ये स्पीकर भी इसमें चालू है। अब मैं आपको सेटिंग में जाके दिखा देता हूँ। इसका वॉल्यूम अप डाउन करूँगा तो साउंड आएगा। अगर आपके पास ऐसा कंडीशन में पीस आता है तो आपको स्पीकर चेंज करने के बाद भी नहीं हो रहा है, तो आप सीधा इसका जो मेन IC है इसको गर्म करके थोड़ा सा शेक करिए, इंशाल्लाह ये चालू हो जाएगा। मैंने इसको पहले बना लिया था तो सोचा किस तरीके से मैंने इसको रिपेयर किया है मैं आपको दिखा दूँ। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर वाचिंग। इसी के साथ आज की मजदूरी यही खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ, मुझे बच्चों को गाली सिखानी है।